नमस्कार भाइयों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube चैनल बैटरी वाला में। तो अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी कीजिए, क्योंकि इस तरह से जो जानकारी वाले वीडियो हैं काफ़ी आपके हेल्प करेंगे। ये बैटरी इन्वर्टर सीरीज है जिसमें हम जनरल जो प्रॉब्लम होती है इन्वर्टर के अंदर जो हमारे घरों में आजकल ज़रूरी है, तो शुरुआत करें हम। हमारे पास एक्साइड की बैटरी और सुकाम का इन्वर्टर है। तो इस सेट के अंदर एक समस्या आ रही है कि जब एसी करंट जा रही है तो वापस आउटपुट में हमें बीप की आवाज़ लगातार आ रही है और आउटपुट नहीं आ रहा है। डीसी में तो आउटपुट आ रहा है, जब बिजली नहीं होती है तो आउटपुट आ रहा है, लेकिन जैसे ही बिजली आती है इन्वर्टर काम नहीं करता है। तो क्या प्रॉब्लम होती है देखते हैं। इस तरह ये भी इन्वर्टर आउटपुट में है जब हमारे घर में इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई नहीं हो रही है। तो इस समय आप देख सकते हो कि वीडियो जो ये सेटअप है इन्वर्टर का, इसमें आपको आउटपुट दिखाई दे रहा है। इस तरह आउटपुट चेक करने के लिए हमने ये 100 वोल्ट का बल्ब लगाया है, जो कि अभी आपके सामने ये ऑन हो रहा है। तो आप देख सकते हो अभी किसी प्रकार की कोई साउंड नहीं आ रही है, क्योंकि अभी इलेक्ट्रिसिटी घर में नहीं है। तो अब बिल्कुल ओके चल रहा है इन्वर्टर। लेकिन जैसे ही इलेक्ट्रिसिटी ऑन होती है तो अब यहाँ पे इन्वर्टर में आवाज़ आएगी। आप देख सकते हो अब इलेक्ट्रिसिटी ऑन हो रही है, और ये ऑन होते ही ये आपको बीप की जो आवाज़ आ रही है, तो बीप की आवाज़ के साथ ही आपका ये जो बल्ब था वो ऑफ हो गया है, अर्थात इन्वर्टर में कोई ना कोई प्रॉब्लम है। इस तरह से आपको ये कंटिन्यूस जो बीप की आवाज़ आ रही है, तो इसको दूर करने के लिए आपको सबसे पहले इन्वर्टर की जो मेन सप्लाई है उस मेन सप्लाई में आपको ऑफ करना पड़ेगा स्विच। तो आप पहले उसको सावधानी से ऑफ कीजिए। ये ऑफ करते ही आप देख सकते हो बीप की आवाज़ गायब हो गई है। तो ये बीप की आवाज़ गायब हो गई है, अर्थात आपको इलेक्ट्रिसिटी इसमें नहीं आ रही है और वापस ये आउटपुट पे आ गया है। तो इन्वर्टर पे जो प्रॉब्लम है, अब आप सबसे पहले इन्वर्टर का स्विच ऑफ करोगे। तो इस समस्या का समाधान कैसे होगा, कहाँ आपको इन्वर्टर लेके जाना है और क्या प्रॉब्लम होगी और कितनी कॉस्ट आएगी रिपेयरिंग के अंदर, इसको देखने के लिए आप हमारे नेक्स्ट वीडियो को ज़रूर देखना।